आज की जो कहानी हम आपको सुनाने जा रहे हैं वो एक ग्रामीण परिवेश में रहने वाली एक लड़की की है, जो ग्रामीण परिवेश में रहते हुए भी पढ़ने लिखने का शौक रखने वाली लड़की थी। उसे पढ़ाई करने के लिए अपने घर से दूर रहना पड़ता था, लेकिन फिर भी वो अपने करियर को लेकर और अपने फ्यूचर को लेकर बहुत मेहनत करती थी। लेकिन उसकी ज़िंदगी में आगे चलकर कुछ ऐसा होता है जिसकी उस लड़की ने कभी कल्पना भी नहीं की थी। 2017 में एक शादी में जाना उसकी तबाही का कारण बन गया। तो कहानी को पूरा जानने के लिए वीडियो में एंड तक बने रहें, और अगर चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इस कहानी की शुरुआत 2017 में ही हुई थी। दरअसल ये कहानी राजस्थान के जयपुर की है। राजस्थान की राजधानी जयपुर के रहन सहन और भीड़ भाड़ और चकाचौंध से अलग करीब 65 किलोमीटर दूर ऐतिहासिक पहचान रखने वाला शहर शाहपुर है। वहीं मनोहरपुर इलाके के एकलव्य एकेडमी क्लासेस और लाइब्रेरी सेंटर में ग्रामीण परिवेश की शोभा भी पढ़ाई किया करती थी। वो जीवनपुरा के बाबा भगवान दास पीजे कॉलेज में जियोग्राफी की स्टूडेंट भी थी। वो एमए फाइनल की पढ़ाई के साथ साथ सीटी की भी तैयारी कर रही थी। इसी कारण उसने एकलव्य कोचिंग सेंटर में अक्टूबर 2022 में एडमिशन लिया था। शोभा अररिया गांव की रहने वाली थी। उसके पिता का नाम कालूराम बागड़ी था। वो वहाँ बहुत ही लगन और मेहनत से पढ़ाई कर रही थी। उसे वहाँ पढ़ाई करते 3 महीने गुजर गए। उसका दिन बहुत अच्छे से गुजर रहा था। लेकिन इससे पहले साल 2017 में गठवाड़ी में शोभा एक शादी समारोह में अपने मामा राजेंद्र चौधरी के यहाँ गई थी। उसे नहीं पता था कि कोई है जो उसे वहाँ शादी में देखते ही उस पर दीवाना हो गया है। दरअसल उस शादी में एक लड़का था जिसका नाम सुरेंद्र मीणा था। उसने जब से शोभा को देखा था उसे कुछ होश ही नहीं था। वो गठवाड़ी का ही रहने वाला था। शादी में लगातार वो शोभा को ताड़ रहा था। वो हमेशा उसके करीब जाने की कोशिश करता, लेकिन उसे इतनी हिम्मत नहीं हो रही थी कि वो शोभा से बातचीत शुरू करे। पहली ही नज़र में वो शोभा को अपना दिल हार बैठा था, और उधर उन सब बातों से अनजान शोभा शादी के हंगामों में व्यस्त थी। उसे खबर ही नहीं थी कि कोई लड़का उसकी सुंदरता का इस कदर दीवाना हो गया है। शोभा का ननिहाल गठवाड़ी में था और उस लड़के सुरेंद्र का भी वहीं पर घर था। शादी के समारोह में दोनों शामिल तो होते हैं, लेकिन इन दोनों का आमना सामना नहीं हुआ था। शोभा ने सुरेंद्र को देखा ही नहीं था। इसी तरह शादी निपट जाती है और शादी के बाद शोभा अपने घर चली जाती है। शादी में से घर जाने के बाद भी सुरेंद्र को चैन नहीं था। वो सिर्फ शोभा के बारे में ही सोचता रहता था। ये एक तरफा प्यार उसे रातों दिन बेचैन कर रहा था। इस बीच सुरेंद्र चैन से नहीं बैठा। उसने शोभा के बारे में सब कुछ पता किया, जैसे कि वो यहाँ कहाँ रहती है, वो कौन थी, क्या करती है, कौन सी पढ़ाई करती है, वगैरह वगैरह। और 2017 से लेकर 2022 तक वो सिर्फ शोभा के बारे में सब कुछ पता करता रहा, उसका पीछा करता रहा। और इन सब बातों से बेखबर शोभा अपनी स्टडी में मस्त थी। उसे कानों कान खबर नहीं थी कि कोई लड़का उसे इस कदर ट्रैप कर रहा है। तो जब शोभा ने अक्टूबर 2022 में कोचिंग सेंटर में एडमिशन लिया तो इसका पता सुरेंद्र को भी चल गया, और उसने भी ठीक 3 महीने के बाद जनवरी में उसी कोचिंग सेंटर में दाखिला ले लिया। उसका इरादा था कि इस तरह वो शोभा के ज़्यादा से ज़्यादा करीब रहेगा, उससे जान पहचान बढ़ाएगा और एक दिन अपने प्यार का इजहार भी वो शोभा से कर देगा। तो साल का पहला दिन था। कोचिंग क्लास खत्म होने पर शोभा जल्दी जल्दी अपनी किताब कापियाँ बैग में समेट रही थी। इसी जल्दीबाजी में उसकी एक नोटबुक बेंच के नीचे गिर गई, और उस नोटबुक में रखे हुए कुछ खुले पन्ने वहीं आसपास बिखर गए। उन्हें समेटने के लिए शोभा नीचे झुकने ही वाली थी कि तभी एक नौजवान बिखरे पन्ने समेटने लगा। कुछ देर के बाद वो नोटबुक और बिखरे पन्ने वो शोभा को देते हुए बोला, हाय, मेरा नाम सुनील बांगड़ी है। दरअसल शोभा से पहचान बढ़ाने के लिए उसने अपना नाम और सरनेम दोनों ही बदलकर यहाँ इस कोचिंग सेंटर में एडमिशन लिया था। खैर, इतना कहकर उसने कहा कि तुम भी बागड़ी, मैं भी बागड़ी, अच्छा है ना। शोभा मुस्कुराई और कुछ पल रुक कर बोली कि तुम्हें कैसे पता मैं। लेकिन उसकी बात अभी पूरी भी नहीं हुई कि सुरेंद्र बीच में ही बोल पड़ा कि अब ये ना पूछो कि कैसे पता, क्यों पता। तुम्हारे बारे में मुझे बहुत कुछ पता है। तुम्हारा नाम शोभा बागड़ी है और तुम्हारा गठवाल में ननिहाल है। अगर कहो तो कुछ और बताऊं? शोभा इस बार काफ़ी हैरानी से मुस्कुराई और उस सुरेंद्र से नोटबुक लेकर बैग में रख लिया, और बैग को पीठ पर टांगते हुए उसने सुरेंद्र को थैंक्स बोला। तब सुरेंद्र ने कहा कि सिर्फ थैंक्स से काम नहीं चलेगा। मैं तुमसे जान पहचान बढ़ाना चाहता हूँ। मेरा घर भी गठवाड़ में है। उसके बाद सुनकर शोभा फिर हैरान हुई और बोली कि यानी कि तुम मेरे रिश्तेदार हो? इस पर सुरेंद्र ने हंस कर कहा कि अभी तो नहीं हूँ, लेकिन रिश्तेदार बनना चाहता हूँ। इस पर शोभा चौंक पड़ी। क्या रिश्तेदार बनना चाहते हो? क्या मतलब है इस बात का? मैं कुछ समझी नहीं। अब तक उसके चेहरे पर कुछ ठहराव आ चुका था। सुरेंद्र ने कहा कि इस बारे में कहीं एकांत में बैठकर बात करें, लेकिन शोभा ने फौरन इनकार करते हुए कहा कि अरे आज नहीं, आज मैं बहुत जल्दी में हूँ, फिर कभी बात कर लेंगे।
आज मुझे जाना है। और तुरंत शोभा इतने कहते ही तेज कदमों से चलती हुई कोचिंग सेंटर से बाहर निकल गई। सुरेंद्र फौरन उसके पीछे लपका और उसके करीब जाकर बोला कि अरे अभी कम से कम दोस्ती का हाथ तो बढ़ा लो। शोभा बोली ठीक है, और लड़के के बढ़े हुए हाथ पे अपना हाथ रख दिया। तो इस तरह आखिरकार सुरेंद्र ने शोभा से दोस्ती कर ही ली। कोचिंग में दोनों के अलग अलग क्लासेस होते थे। शोभा पूरी तरह से अपनी पढ़ाई में मेहनत और लगन से जुटी हुई थी। वो हमेशा अपने नोट्स, किताबें, एग्जाम की दुनिया में खोई रहती थी, जबकि सुरेंद्र के दिलो दिमाग में कुछ और ही चलता रहता है। वो हमेशा खोया खोया रहता था। शोभा से मिलने और बात करने के रोज रोज वो नए नए बहाने ढूंढता रहता था। हमेशा वो खुद ही शोभा से बात करने की पहल किया करता था। शोभा की जाति वाला बनने के लिए ही सुरेंद्र ने अपना नाम तक बदलकर सुनील मीणा रख लिया था। वो शोभा के प्रति एकदम सनकी हो चुका था। मौका देखकर सुनील शोभा से दोस्ती कर उसके दिल में अपनी जगह बनाने की कोशिश में लग चुका था। उसे अपने प्यार की मंजिल तक पहुंचने का भरोसा था। उसे हमेशा ही यही लगता था कि जब शोभा को ये सब पता चलेगा, उसने शोभा को पाने के लिए कितनी मशक्कत की है, तो शोभा भी एक दिन उससे प्यार करेगी। इसी विचार के साथ वो शोभा से नज़दीकियां बढ़ाने लगा, जबकि शोभा को सुरेंद्र में कोई इंटरेस्ट नहीं था, बल्कि वो तो हमेशा अपनी पढ़ाई में ही बिजी रहती थी। उसे दो तरह की पढ़ाई करनी पड़ रही थी। कॉलेज की पढ़ाई के अलावा कोचिंग में पढ़ने जाना होता था, जिसके कारण हमेशा शोभा जल्दबाजी में ही रहा करती थी। शोभा सुरेंद्र को ज़्यादा टाइम नहीं दे पाती थी। शोभा आधुनिक ज़माने की लड़की थी, लेकिन उसके लिए अपना करियर सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट था। उसने सुरेंद्र से दोस्ती तो कर ली थी, लेकिन सिर्फ उन दोनों में हाय हेलो तक की ही बातचीत हुआ करती थी। इससे ज़्यादा वे एक दूसरे से सिर्फ हालचाल ही पूछ पाते थे, जिससे सुरेंद्र काफ़ी परेशान रहा करता था। सुरेंद्र उसे अपनी जीवन साथी बनाने के सपने देख रहा था। कोचिंग सेंटर में तो उन दोनों की अधिक बात होती नहीं थी, तो सुरेंद्र ने शोभा से फ़ोन पर बात करने का फैसला किया, और उसका फ़ोन नंबर लेने के बाद वो हमेशा उससे फ़ोन पर बात करने की कोशिश किया करता था। लंबी प्यार की बातें करने की शुरुआत करने से पहले ही शोभा कोई न कोई बहाने से फ़ोन काट दिया करती थी, जिससे सुनील से उसकी अधिक बात नहीं हो पाती थी, और फ़ोन पर भी सुनील शोभा का सिर्फ हालचाल ही ले पाता था। और इसी बातचीत के ज़रिए किसी तरह वो शोभा को बस इतना ही बता पाया कि 6 साल पहले उसने उसे गठवाड़ी में एक शादी समारोह में देखा था, और जब से उसने शोभा को देखा था तब से वो सिर्फ उसी के बारे में सोचता था। वो तभी से हर रात उसके सपनों में आती है। ये सुनकर शोभा ने हंसते हुए अपनी सुंदरता की तारीफ पर सुरेंद्र को थैंक्स किया, साथ ही ये भी कह दिया कि उसकी सुंदरता की सभी तारीफ करते हैं। इसका मतलब ये नहीं कि वो अपने रूप रंग के बातों पर ध्यान देती रहे। उसने कहा कि उसे इन फिजूल की बातों से कोई मतलब नहीं है। वो तो अपना करियर बनाना चाहती है और अपने फ्यूचर में कामयाब होना चाहती है। शोभा की बातें सुनकर सुरेंद्र मन महसूस कर रह गया था। उसकी स्थिति एक पागल प्रेमी की तरह हो जाती है, और वो गहरे सदमे में घिर जाता। वो बार बार शोभा को समझाने की कोशिश करता कि उसने सिर्फ दोस्ती नहीं की है, बल्कि वो शोभा से बहुत प्यार करता है। बातों बातों में उसने शोभा से कह भी दिया था कि वो शोभा से प्यार करता है। एक बार सुरेंद्र ने शोभा की एक सहेली से ये सब कहलवाया था और अपने दिल की बात शोभा तक पहुंचाई थी। शोभा ने जब अपनी सहेली के जरिए ये सब सुना, तो उसने तुरंत सुरेंद्र को अकेले में बात करने के लिए बुलाया। सुनील को लगा कि अब शोभा ने मेरे प्यार को एक्सेप्ट कर लिया है, और वो बेहद खुशी खुशी शोभा से मिलने चला गया। लेकिन जब शोभा उससे मिली तो उसने सुरेंद्र से कहा कि सुनील, प्यार करना अच्छी बात है, लेकिन ये प्यार दोनों तरफ से होना चाहिए। तुम्हें मैं अच्छी लगती हूँ, इसका मतलब ये नहीं है कि मेरे दिल में भी तुम्हारे लिए जगह हो। मैं लड़की हूँ तो क्या हुआ, मेरा भी अपना बहुत कुछ है। मुझे भी अपने दिल की सुननी पड़ती है। समाज और परिवार की मान मर्यादा का ख्याल रखना पड़ता है। सुनील इन सब बातों से बोर हो रहा था। वो बीच में ही बोल पड़ा कि तुमने यही सब समझाने के लिए मुझे यहाँ पर बुलाया था। शोभा ने कहा कि नहीं, समझाने के लिए नहीं, बल्कि बताने के लिए कि मैं शादीशुदा हूँ। शोभा ने जब ये कहा तो सुरेंद्र ने फौरन कहा, लेकिन तुम्हारी मांग तो सोनी है, गले में मंगलसूत्र भी नहीं है। तुम्हें देखकर तो बिल्कुल भी नहीं मालूम पड़ता कि तुम्हारी शादी हो गई है। सुनील चिढ़कर बोला। तब शोभा ने कहा कि तुम्हारा कहना ठीक है, मेरी अभी मंडप पर शादी नहीं हुई है, लेकिन मेरी शादी 12 साल पहले एक शादी समारोह में तय हो चुकी है। मैं अपने माता पिता के फैसले को नहीं बदल सकती। शोभा ने अपने बारे में और डिटेल में बताया। उसने सुरेंद्र से कहा कि तुमने मेरे बारे में ये सब बातें तो पता लगा ली थी, लेकिन इस बात का पता नहीं लगवा सके कि मेरी शादी हो चुकी है। सुरेंद्र झल्ला गया। उसने कहा कि ये सब बेकार की बातें हैं, मैं नहीं मानता इस शादी को। सुरेंद्र लगातार शोभा से बहस कर रहा था। शोभा ने उससे कहा कि अब तुम मानो या ना मानो, मेरे लिए मेरी ज़िंदगी की सबसे बड़ी सच्चाई है। मैंने 12 साल पहले से ही उसे अपना जीवन साथी मान लिया है, उसे मैं नहीं ठुकरा सकती। तब सुरेंद्र ने कहा कि मैं भी तो तुमसे 6 साल से प्यार करता हूँ। शोभा बिगड़ गई। उसने कहा कि ऐसा सिर्फ तुम सोचते हो और मानते हो, मैं तो तुम्हें एक दोस्त के अलावा और कुछ नहीं समझती हूँ।
हम दोनों एक ही जाति के हैं, शायद इसीलिए भी मुझे तुमसे थोड़ा लगाव है। शोभा की ये बात सुनकर सुरेंद्र ने कोई जवाब नहीं दिया और अंदर अंदर वो उससे नाराज था। उसके मन में अब शोभा के प्रति एक अलग भावना नहीं जन्म ले लिया था। उस वक्त उसकी आंखें नम हो गई थीं। उसने शोभा से सिर्फ इतना ही कहा कि शोभा, एक बार ठंडे दिल दिमाग से मेरे प्यार के बारे में सोचना ज़रूर। और शोभा सुरेंद्र को कुछ भी जवाब दिए बगैर वहां से चली गई। सुनील के दिमाग में एक खलल पैदा हो गई। उसने अपने किसी सबसे प्यारे सामान को खो जाने का गुस्सा बहुत शिद्दत से महसूस किया। शोभा के उसे सिर्फ दोस्त कहने पर उसके दिमाग पर हथौड़े जैसे वार कर रही थी। इतने पर भी सुरेंद्र ने उम्मीद नहीं छोड़ी। वो अब भी शोभा से पहले की तरह ही बातचीत किया करता था, लेकिन आखिरी बार शोभा ने उसे फाइनल जवाब दे दिया। उसने कहा कि तुम मुझे भूल जाओ, मैं अपनी इज्जत के साथ खिलवाड़ नहीं कर सकती। यह बात सुनील के दिल में चुभ गई। जिस लड़की को पाने के लिए उसने अपना नाम तक बदल दिया, इतनी जद्दोजहद की, अपना दिन रात का चैन सुकून सब खो दिया, उसी लड़की ने उसे इस तरह ठुकरा कर चली गई। अब इसके बाद तो सुनील की हालत एक पागल प्रेमी की तरह हो गई। वो अब किसी भी कीमत पर शोभा को हासिल करना चाहता था। दरअसल शोभा के पिता ने उसकी शादी साल 2011 में जयपुर में चंदबाजी के अगिया गांव निवासी राजू के साथ तय कर दी थी, जब उसकी दो बड़ी बहनों की शादी हो रही थी। राजू प्रतियोगिता परीक्षाओं की तैयारी कर रहा था। उसके चचेरे भाइयों के साथ शोभा की दोनों बहनों की शादी हुई थी। इस कारण शोभा के माता पिता उसी परिवार में शोभा को भी ब्याहना चाहते थे। ये जानकर भी सुनील बांगड़ी उर्फ सुरेंद्र मीणा शोभा के पीछे लगा हुआ था। मार्च 2023 के तीसरे हफ्ते की बात है। शोभा अपने पिता की खेती के किसी काम में हाथ बटा रही थी। इसी कारण वो बीते 10 दिनों से कोचिंग सेंटर नहीं जा पा रही थी। इसी बीच सुनील उसे बार बार फोन कर रहा था और शोभा का फोन घर पर ही होता था। शोभा ने बार बार फोन आने से ये सोचा कि घर वाले उसके बारे में कहीं गलत ना समझें। उसे लगा कि सुरेंद्र के लगातार फोन करने से उसके परिवार वाले उसका गलत अर्थ लगा सकते हैं। इसीलिए शोभा ने सुरेंद्र के नंबर को ब्लॉक लिस्ट में डाल दिया था कि इस तरह सुरेंद्र उसे फ़ोन नहीं करेगा। नंबर ब्लॉक होने पर सुरेंद्र बौखला गया था। उसे अपनी नाराज़गी के साथ शोभा की सहेली से फ़ोन पर बात की। वो 21 मार्च 2023 का दिन था। उसने उसकी सहेली से कहा कि मेरी बात शोभा से करवाओ। तब शोभा की सहेली ने कहा कि शोभा 10 दिन से कोचिंग सेंटर नहीं आ रही है और इस बीच उसकी शोभा से कोई बात भी नहीं हो पाई है। लेकिन सुरेंद्र को शोभा की सहेली की बात पर यकीन नहीं हुआ। ये बात सुनकर वो बेहद गुस्से से भर गया। उसका बस नहीं चल रहा था कि वो किस तरह शोभा से कांटेक्ट करे। शोभा के इस तरह से उसे इग्नोर करने पर वो एकदम सनकी प्रेमी की तरह हो गया था। उसे लगा कि शोभा की सहेली भी शोभा के बारे में उसे बरगला रही थी। सुनील के दिमाग में अब शोभा के प्रति जलन और बदले की भावना घर कर गई। उसने मन ही मन एक प्लान बनाया। इधर शोभा अपनी पढ़ाई को लेकर अब एकदम सीरियस हो चुकी थी। उसने अपने मामा राजेंद्र चौधरी से पीजी कॉलेज साथ चलने को कहा। उसने अपने मामा से कहा कि उसे कॉलेज में एक प्रैक्टिकल नोटबुक जमा करनी है और एक एफिडेविट भी बनवाना है। तो तय वक्त पे उसके मामा उसके गांव पहुंच गए। वो 25 मार्च 2023 को 10:30 बजे अपने मामा राजेंद्र चौधरी और एक दूसरे व्यक्ति विकास के साथ घर से निकल गई। उसने अपने मामा से कहा कि उसे पहले अपनी एक सहेली के यहाँ कोचिंग के लिए एकलव्य एकेडमी में जाना है और अपनी सहेली से प्रैक्टिकल की कॉपी भी लेनी है। शोभा के कहने पर उसके मामा समेत वो लोग पहले एकेडमी गए, लेकिन शोभा के मामा विकास के साथ बाहर ही रुके रहे। शोभा एकेडमी में अकेली ही अंदर दाखिल हुई और जैसे ही वो पहली मंजिल पर पहुंची, वो सुरेंद्र से टकरा गई। उसे देखते ही सुरेंद्र बौखला गया। उसे लगातार कई सवाल करने लगा। उसने शोभा से कहा कि मुझे तुमसे कुछ ज़रूरी बात करनी है, मेरे साथ 3rd फ्लोर पर चलो। शोभा ना चाहते हुए भी सुरेंद्र के कहने पर 3rd फ्लोर पर उसके साथ चली गई। लेकिन कुछ ही देर के बाद सीढ़ियों पर से शोभा के चिल्लाने की आवाज़ें आने लगी और उसकी आवाज़ सुनकर कोचिंग सेंटर के कुछ लड़के सीढ़ियों की तरफ 3rd फ्लोर पर पहुंचे। जब वे वहां पहुंचे तो उनकी भी चीखें निकल गईं। शोभा खून से लथपथ सीढ़ियों पर गिरी हुई थी। उसके पेट में से लगातार खून तेजी से बह रहा था और वो तड़प रही थी। और इसी बीच सुरेंद्र पास लगे एक मकान की छत पर कूदकर भाग गया था। उसे भागते हुए कई स्टूडेंट्स ने देख लिया था। तभी वहां सभी लोग इकट्ठा हो गए और खून से लथपथ शोभा को हॉस्पिटल ले जाया गया। लेकिन अस्पताल जाने के दौरान ही शोभा की मौत हो चुकी थी। उसे बचाना नहीं जा सका। शोभा के पेट में सुरेंद्र ने चाकू से कई वार किए थे। शोभा हत्याकांड की सूचना एकेडमी के संचालक ने पुलिस को दे दी। घटना की सूचना जैसे ही मनोहरपुर थाने के एसएचओ मनीष शर्मा को मिली, वे और उनकी टीम फौरन घटनास्थल पर पहुंचने के लिए रवाना हो गए। वे एकलव्य एकेडमी पहुंचे और सभी छात्रों एवं उस एकेडमी के संचालक से घटना की डिटेल पूछताछ की। फॉरेंसिक टीम को बुलाया गया और सबूत कलेक्ट किए गए। उसके बाद पुलिस की टीम उस हॉस्पिटल पहुंची जहां शोभा की मौत हो चुकी थी।
शोभा के मर्डर के बारे में सुनकर उसके पिता, भाई और परिवार के अन्य सदस्य भी भागे भागे अस्पताल पहुंचे। शोभा की ये हालत देखकर उसके घर वालों का बुरा हाल था। पुलिस ने शोभा के पिता कालूराम की रिपोर्ट पर शोभा की हत्या का मामला दर्ज किया। इसका आरोप उन्होंने सुनील बांगड़ी उर्फ सुरेंद्र मीणा पर लगाया। डॉक्टर द्वारा शोभा की बॉडी का पोस्टमार्टम करके उसे उसके घर वालों को सौंप दिया गया। पोस्टमार्टम में शोभा के शरीर पर चाकू से मारने के 6 निशान पाए गए। काफ़ी मात्रा में खून बह जाने के कारण शोभा की मौत हुई थी। ये सब जानकारी जुटाने के बाद जब पुलिस सुरेंद्र के घर पहुंची तो वहां जाकर पुलिस को पता चला कि सुरेंद्र ने भी घर जाकर जहर खाकर आत्महत्या कर ली थी। वहां उन्हें पता चला कि वो शोभा के प्यार में बिल्कुल पागल जैसे हो चुका था। शोभा को मारने के बाद वो घर आया और जहर खाकर उसने भी खुदकुशी कर ली थी। अब जब सुरेंद्र ही नहीं रहा तो पुलिस द्वारा यह केस बंद कर दिया गया। इस तरह एक पागल सन की लड़के ने एक तरफा प्यार के कारण अपनी जिंदगी को बर्बाद कर लिया और जिंदगी में कुछ करने वाली लड़की की भी जिंदगी छीन ली। जब शोभा ने ये कहकर उसे पीछा छुड़ाना चाहा था कि तुम मेरे एक अच्छे दोस्त हो और मेरी शादी हो चुकी है, तभी उसे समझ जाना चाहिए था, उसे अपनी जिंदगी में लौट जाना चाहिए था, शोभा को भूलकर। लेकिन ऐसा कैसे हो सकता था जबकि सुरेंद्र के सर पर तो शैतान सवार हो चुका था। उसके दिमाग में शोभा के प्रति जलन और बदले की भावना का जन्म हो चुका था। तो इस एक तरफा प्यार में पागल सनकी प्रेमी के बारे में आप क्या सोचते हैं? कमेंट में ज़रूर बताएं। आपका एक कमेंट हमारे लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो ऐसी सत्य और आपराधिक घटनाओं को जानने के लिए हमारे चैनल क्राइम फाइल्स पर बने रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना और अपने प्यारों का ख्याल रखें। जय हिंद।